बाजार के जीवंत अराजकता के बीच रमेश लोगों की भीड़ से गुजरता है। उसकी निगाहें एक व्यस्त स्टॉल पर एक तोते की ओर खींची जाती हैं। दुकानदार चिल्लाता है, साहब यह कोई आम तोता नहीं है, 3 भाषाएं बोलता है। रमेश उत्सुकता से पूछता है, सच? कौन सी भाषा? सुबह की रोशनी रमेश के घर में आती है, पिंजरे में बंद तोते पर छाया डालती है। जबकि रमेश ध्यान से घूर रहा है, उसके माथे पर पसीना आ रहा है। रमेश का गुस्सा बढ़ता है क्योंकि वह आदेश देता है, बोल भाई, सुप्रभात। रमेश गुस्से में फट पड़ता है, बकवास करते हो, पैसा बर्बाद हो गया। रमेश का गुस्सा कमरे में भर जाता है क्योंकि तोता चुपचाप अपने पिंजरे में बैठा है। तोता चिल्लाता है, अरे भाई, सुबह सुबह इतना तनाव क्यों? चाय पिला पहले, फिर 3 भाषाएं दिखाता हूं। जैसे ही रमेश चिल्लाता है, क्या? वह गिर जाता है।